Good morning dear students। तो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट दिस बर्ड टॉक। और आप लोग सब जानते हैं कि हम लोग हमारी जो प्रीवियस डे जो क्लास हुई थी उसमें हम लोगों ने बर्ड टॉक के बारे में उसकी पोएम जो है उसको हमने डिस्कस किया था। ठीक है, वी हैव डिस्कस द पोएम। अब देखिए इसमें एक वर्ड आया था, जैसे आपने देखा होगा बीटल। ये देखिए ये हैं बीटल। ठीक है, ध्यान से देखिएगा इनको। उसके बाद हम चलते हैं आगे थोड़ा सा। बीटल एन इंसेक्ट विद हार्ड शेल लाइक बैक। ठीक है, इसकी जो शेल होती है ऊपर वाली वो काफ़ी हार्ड होती है। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग इसको। पहला वर्ड जो है हम उसको स्टडी करते हैं। बीटल एन इंसेक्ट विद हार्ड शेल लाइक बैक। जो इसकी पीठ होती है उस पर काफ़ी हार्ड सा शेल होता है। सिटिंग एक्ट इन विच वी सिट, है ना। बर्ड्स जो है वो किस पे, जो वायर होती हैं उन पे बैठती हैं और हम लोग हमारी चेयर पे बैठते हैं, तो ये बैठने को बोला जाता है। उसके बाद है वायर्स। क्या वर्ड है? वायर्स, थ्रेड ऑफ मेटल। आपने वायर्स देखी होंगी, नहीं देखी तो कोई बात नहीं, मैं अभी आपको वीडियो में दिखाऊंगा। फनी, फनी मीन्स अम्यूजिंग, बहुत मजाकिया टाइप का। फनी मीन्स अम्यूजिंग, मजाकिया टाइप, है ना, जिसको सुनकर आपको काफ़ी इन्जॉयमेंट फील होता है, मज़े आते हैं। ओके, चलिए ये देखिए ये है वायर। और इसके बाद ये देखिए आप लोग बर्ड्स को देखिए, दे आर सिटिंग ऑन दी वायर्स। ठीक है ना, बट वी कांट सिट। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो अब चलते हैं एक क्वेश्चन का और रीड कर लेते हैं। नेम टू बर्ड्स इन द पोएम। नेम टू बर्ड्स इन द पोएम। आपको क्या करना है, बताना है। नेम द टू बर्ड्स इन द पोएम। नेम्स ऑफ द टू बर्ड्स इन द पोएम आर, कौन कौन सी बर्ड्स हैं? रॉबिन, जय, रॉबिन, जय। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आ गया होगा। और अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग 2 मोर क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो हमने इस वीडियो में क्या क्या पढ़ा एक बार देख लेते हैं। हमने इस वीडियो में वायर देखी, और वी हैव सीन दैट बर्ड्स आर सिटिंग ऑन दी इलेक्ट्रिक वायर्स बट वी कांट सिट, हम लोग तो नहीं बैठ सकते। ठीक है ना। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, हमने ये फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसको बहुत अच्छे से रीड किया और समझा। और उसके बाद हमने क्या रीड किया इसके अंदर? बीटल एन इंसेक्ट विद हार्ड शेल लाइक बैक। सिटिंग एक्ट इन विच वी सिट। वायर्स, थ्रेड ऑफ मेटल। फनी मीन्स अम्यूजिंग, फनी, वायर्स, सिटिंग, बीटल। ये वर्ड्स आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं, और ये फर्स्ट क्वेश्चन भी जो हमने अभी डिस्कस किया। ओके डियर स्टूडेंट्स।